दोस्तों हिटाची 2 टन नॉन इन्वर्टर स्प्लिट एसी है ये, आप देख सकते हो। इसको हमने दूसरे रूम में से अनइंस्टॉल करके और इसकी एक एक पार्ट खोल करके सर्विस करके इस रूम में हमने इंस्टॉल किया है इसको। आप देख सकते हो हमारा काम कंप्लीट हो गया है। इसका वैक्यूम करके हमने गैस वगैरह को रिलीज कर दिया है। अब हम इसको स्टार्ट करके देख रहे हैं। तो कूलिंग तो एकदम परफेक्ट कर रहा था ये। बाकी आप रिमोट देख सकते हो इसका कितना मस्त लुक है। इसी को चेक करते करते हमें आउटडोर साइड से आवाज़ आना शुरू हो गई। आप देख सकते हो कुछ इस तरीके की आवाज़ कर रहा था। इस आवाज़ को चेक करने के लिए हमने इसके टॉप को खोल करके चेक किया, तो ग्रोमेट भी सही थे, पाइप भी किसी से नहीं टकरा रहा था, बिल्कुल सही था। जो भी आवाज़ थी वो कंप्रेसर के अंदर थी। हमने कंप्रेसर चेक करके कस्टमर को बता दिया, सर आपको कंप्रेसर चेंज कराना पड़ेगा अगर ये आवाज़ बंद करानी है। तो कस्टमर बोले भैया आप बंद कर दीजिए, अब मैं सीधा एसी चेंज कराऊंगा, जब तक चल रहा है चलने कर दिया। दोस्तों क्या आपके साथ भी इस तरीके की प्रॉब्लम आई है? अगर आई है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।